Hello, adventure lovers, and welcome to the Honest Review. This is your host, Vidushi. अगर आप यहाँ नए हैं तो Honest Review is one of our series जहाँ पे हम अपने clients से जिन्होंने caravan का rental या building experience किया होता है उनका honest and uncut review लेते हैं. And today we are here with Mrs. Swapna Augustine. Please introduce yourself. I am Swapna Augustine. I am the principal of St. Mary's School, Para Road in Lucknow. And I am wife of Most Reverend John Augustine, who is the Archbishop of the Church of India. We are a family of four. I have two daughters, namely Sarah, who is 15, and Joyce, who is 13. And all of us are adventure lovers. So we have this vehicle. Earlier also we had a vehicle because whenever we want, we can just go. So, a backstory here, they owned Mini Colossal. So, they are ex-owners of Mini Colossal. They used it for approximately, I'd say, 5 years. Yes. And after that, you decided to switch to this Bolero camper. Yes. So, I'll begin with the questions. So, the first question that I have with me is, in regards with Mini Colossal, how was your overall user experience with Mini Colossal? It was a big vehicle, so we comfort-wise it was very good because we had two beds complete for the children as well as for us. The children used to love it because their bed was up and they could view everything. But the only reason why we gave it up was because we have narrow roads in India and you cannot take it everywhere. Mm-hmm. And since our family is small, so we decided that let's go for a smaller vehicle. Because earlier we had more stuff to carry since the kids were small, so a lot of other things. Now they are grown up, so a pair of jeans is more than enough for traveling. So we went for this vehicle. Of course, we went for the kitchen part again, like last time, because there's nothing like cooking your own meals while on the road. Mm-hmm. It's healthier as well as you can eat whenever you want. And since we are tea lovers, so you feel like having tea off and on. So that's why we opted for this. Okay. So the next question is again Mini Colossal ki hi agar hum baat kare, to Mini Colossal mein what was there specifically that you liked and something that you wanted to change about the vehicle? Mini Colossal otherwise to bahut acha raha ki usme space kafi tha, usme washroom kafi bada tha aur beds kafi bade the, to bacche khel sakte the, kuch bhi kar sakte the, television tha, फ्रिज था, फ्रिज तो अभी भी है, और उसमें आउटसाइड कैंपिंग के लिए भी यूनिट था, बारबेक्यू के लिए यूनिट था, तो कहीं भी आप पार्क करके कुछ भी कर सकते थे. उसमें सारी अच्छाइयाँ थी एक्सेप्ट कि उसको जो है नैरो रोड्स पे हम नहीं ले जा सकते थे, सो वो एक हिंड्रेंस हो जाता था. स्पेशली माउंटेन एरिया में बहुत दिक्कत हो जाती है कई जगह, जैसे नैनीताल वगैरह में आपको ऊपर गाड़ी बड़ी नहीं ले जाने देते, तो एक रेस्ट्रिक्शन टाइप का हो जा रहा था कि आप एक गाड़ी ले जाइए तो उसे स्टॉप करके फिर कोई टैक्सी हायर करके ले जाइए. ये दिक्कतें आती हैं जब आपका सारा सामान गाड़ी में है, तो आप चाहेंगे कि गाड़ी में ही जाए, तो ये सारी दिक्कतें आ रही थी, इस वजह से हमने उसको गिव अप किया. सो द ओनली लाइक कॉन यूड से कि उसका जो साइज है, दैट वाज द ओनली रीजन, अदरवाइज साइज ही एडवांटेज था, साइज ही डिसएडवांटेज था. साइज रहने के लिए, चलने के लिए हमारे लिए तो बहुत अच्छा है, लेकिन साइज ही अगर फिर नैरो रोड्स के लिए सही नहीं रहता. Okay, so now we will switch to Bolero. जो Bolero का camper है, this was handed over to you in the month of August, end of August, I think. तो when this came in, what was your first impression? And क्या ऐसी चीज थी Bolero के अंदर जो आपको पसंद आई, या क्या ऐसी चीज जो आपको लगा कि हाँ ये change करी जा सकती? Bolero में दो advantages हैं. एक तो Bolero जो है छोटा है, उसकी वजह से कैन भी ले जा सकते हैं. प्लस Bolero होने से आपका फ्रंट पार्ट Bolero का भी आप यूज़ कर पा रहे हैं, तो अगर आपका मन है कि बैठ के जाना है, तो आप जैसे फोटोग्राफी करना चाह रहे हैं, तो आप फ्रंट पार्ट में बैठ के कहीं भी घूम के फोटोग्राफी कर सकते हैं. रेस्ट करने का मूड हो तो आप पीछे आ जाइए, अपना लेटिए, जो भी करना है कर सकते हैं. टॉयलेट यूज़ करने का मन हो या कुक करने का, तो आप बैक साइड में कैंपर में यूज़ कर लीजिए. फ्रंट पार्ट भी उतना ही कम्फर्टेबल है जितना बैक पार्ट है, तो बोथ कैन बी यूज. जो Mini Colossal में फ्रंट पार्ट हम नहीं यूज़ करते थे क्योंकि वो ड्राइवर्स के लिए था, इसमें हम बोथ पार्ट को यूज़ कर पाते हैं.
एंड अगेन टचिंग ऑन जो फर्स्ट इम्प्रेशन है, जब गाड़ी आई थी तो आपका फर्स्ट इम्प्रेशन चीजें देख के व्हाट वाज लाइक योर फर्स्ट इम्प्रेशन? हमारे को बहुत अच्छा लगा, इसलिए कि जिस तरह से हमने कहा था डिजाइन करने के लिए एग्जैक्टली वैसा ही डिजाइन हुआ, क्योंकि हम फॉरेन काफी ट्रैवल करते हैं और काफी मोटर होम्स में हमने ट्रैवल किया है, तो फर्स्ट इम्प्रेशन अच्छा था क्योंकि हमारे को एक तो वो लुक मिला, दूसरा है कि नथिंग लाइक दिस इज हियर, लोग बहुत कम रेयरली यूज़ करते हैं, तो ये चीज़ हमें यहाँ पर मिल रही है। दूसरा, हमारी फैमिली के साथ जो एक प्रॉब्लम है कि हमारे को हमेशा टाइमिंग का पता नहीं रहता है कि कब कोई सडन छुट्टी मिल जाएगी या माय हस्बैंड विल बी अवेलेबल, तो वो जो दिक्कत है कि हम बुकिंग नहीं कर पाते हैं, प्री बुकिंग नहीं कर पाते हैं, तो इस गाड़ी के होने से हमें बुकिंग की ज़रूरत ही नहीं रह जाती, जब मन आया गाड़ी उठाई चल दो जहाँ जाना है तो हमारे को एक टाइम शेड्यूल का जो है बंधन से मुक्त हो गए कि टाइम शेड्यूल करके ही चलना पड़ेगा, वो नहीं रह गया। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगस्त में ही आपके पास आया, फर्स्ट इम्प्रेशन वी हैव डिस्कस्ड, इन रिगार्ड्स विद द यूजर एक्सपीरियंस, हैव यू हैड अ चांस टू यूज द किचन, द ओवरऑल बेडरूम एरिया आपने अभी यूज किया है? जी, हमने यूज किया है कि गाड़ी जो है दिल्ली में बनी थी, उसके बाद लखनऊ आए, तो मेरे को दशहरे के दौरान छुट्टियां मिली, तो हम लोगों को जो है को दो तीन दिन की छुट्टियां थी, दो तीन दिन में कहाँ जा सकते हैं, तो मैंने प्लान किया खुर्जा जाने के लिए, क्योंकि खुर्जा की पॉटरी काफ़ी फेमस है, तो खुर्जा में हमने कहा कि दो दिन में हो भी जाएगा ट्रैवलिंग, व्हीकल टेस्टिंग भी हो जाएगी, प्लस मुझे पॉट्स एंड वो सब लेने, क्योंकि गार्डनिंग करती हूँ, वो भी हो जाएगा हमारा, तो वी वेंट टू खुर्जा, तो इट वॉज़ वेरी कम्फर्टेबल इन द व्हीकल। अब हमारे को ये चिंता नहीं रहती है कि हम वॉशरूम जाने के लिए कहाँ रुकेंगे, प्लस अगर हमें भूख लगती है तो वी कीप सम थिंग्स, वी कैन ऑलवेज कुक इट ऑन द गैस, तो ये सारे झमेले नहीं होते हैं कि ड्राइवर को रोको या कहीं टॉयलेट के लिए रोको। वी वेंट, हमने गाड़ी में काफ़ी स्पेस था, बेड के नीचे पॉट्स वगैरह सारे रख लिए एंड वी केम बैक विद एवरीथिंग। सो इन रिगार्ड अगेन ऑडियंस का ये क्वेश्चन है, क्योंकि गाड़ी छोटी है, सो दे थिंक कि मे बी स्पेस इज वेरी कंजेस्टेड, तो आपको बिकॉज यू सेड आपने यूज किया है किचन यू हैव यूज, तो यहाँ पे स्टैंड अप होके कुक करना इज इट वेरी कंजेस्टेड या इट्स ऑप्टिमल यूज से? नहीं, स्टैंड अप की तो ऐसी जरूरत नहीं, पॉट रखने के बाद जो है आप बगल में सीट है, आप आसानी से बैठ के, हर समय तो कोई खड़े होके नहीं बनाता है, एक बार आपने कोई चीज चढ़ा दी तो उसके बाद मोस्टली वी यूज कुकर, या कोई यहाँ पे बैठ के पूड़ियाँ तो तलने आता नहीं है, मोस्टली वी कुक समथिंग ऑन द पॉट और समथिंग, वो चढ़ाने के बाद आप बैठ सकते हैं, तो ऐसी कोई मुझे स्पेस के लिए प्रॉब्लम नहीं आई है। सो लाइक अगर चार जने यहाँ पे बैठे हैं तो कुक भी अगर कर रहे हैं, इट्स नॉट लाइक कि बहुत कंजेस्टेड है, आपके लिए कंफर्टेबल था? नहीं, हमारे लिए कंफर्टेबल, और चारों जन को जरूरी नहीं कि यहाँ पे हम बैठे हैं, एक जन सामने जाके बैठ सकता है, बच्चे अपना ऊपर रिलैक्स करना पसंद करते हैं, आजकल सभी लोग मोबाइल यूज करते हैं, तो बच्चे लेटे लेटे मोबाइल पे वो कर रहे हैं, माई हस्बैंड इज यूजिंग अ मोबाइल व्हाइल आई कैन डू द कुकिंग, सो कंजेशन का ऐसा प्रॉब्लम नहीं, इट्स जस्ट लाइक अ स्मॉल स्टूडियो अपार्टमेंट। When you want something which gives you comfort and your demands are also fulfilled, that time space is not the issue. आपका पॉकेट फ्रेंडली भी है, आपकी जरूरतें भी पूरी कर रहा है, तो उस समय स्पेस इतना प्रॉब्लम नहीं करता। एंड सेम लाइक वॉशरूम के रिगार्ड्स में, जैसे जो पहला व्हीकल था मिनी कोलोसल, उसके अंदर देयर वाज अ फुल्ली फर्निश्ड बाथरूम एरिया, शावर एरिया, इसमें हमने इसको थोड़ा कॉम्पैक्ट रखा है, तो पोर्टेबल टॉयलेट यूज करने में और शावर एरिया यूज करने में डू यू फाइंड इट एनी लाइक थोड़ा सा प्रॉब्लम? पहले वाले बाथरूम काफी बड़ा था, तो उसमें ये होता था कि वॉशरूम यूज करने के बाद आपको खड़े होके जाना पड़ता था वॉश बेसिन में हाथ धोने, अब ये सारी दिक्कतें तो इसमें नहीं है, कॉम्पैक्ट है, यू कैन यूज द वॉशरूम, एंड देन ऐसा भी नहीं है सिंस द ओनली फैमिली इज ट्रैवलिंग, सब बंद है, तो यू कैन इवन इफ यू वांट यू कैन कीप लीव द डोर ओपन, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। एंड लाइक इन रिगार्ड टू द होल कॉन्सेप्ट, अगर कैरावान की बात करें तो आपका फेवरेट फीचर क्या है इस गाड़ी का? मेरे लिए कैरावान इज अ कंपल्शन, बिकॉज वन तो वी हैव अ टाइम लिमिट, सेकेंडली आई एम सफरिंग फ्रॉम स्लिप डिस्क एंड साइटिका, सो जब मेरे को स्लिप डिस्क और साइटिका हुआ तो डॉक्टर ने कहा कि अब आप बैठ के ट्रैवल नहीं कर सकती हैं, तो उसके पहले मेरे पास स्कॉर्पियो रही, उसकी ट्रैवलर रही,
और कई गाड़ियां रही, तो बैठ के जाने में मेरे लिए लॉन्ग डिस्टेंस प्रॉब्लम हो रहा, तो मुझे लगा लाइफ इज कमिंग टू एन एंड कि अब तो मैं कहीं ट्रैवल नहीं कर पाऊंगी, कुछ नहीं कर पाऊंगी। लेकिन जब ये मेरे को पता चला मोटर होम्स के बारे में और उन्होंने मेरे को बताया कि हम आपको ऐसी गाड़ी बना के दे देंगे कि आप लेट के जा सकती हैं, एंड देर आर मोस्ट ऑफ द टाइम आप देखेंगे एल्डरली या वेमेन को आर्थराइटिस या इस तरह की प्रॉब्लम रहती, तो आपको जो है लेट के जाने को मिल रहा है, आपको ट्रेन की बुकिंग करनी नहीं, फ्लाइट में भी कंजेस्टेड रहता है, तो इससे अच्छा क्या हो सकता है। अगेन टचिंग टू दी क्वेश्चन, आपका जैसे आपने चीजें यूज करी हैं, तो किचन बाथरूम बेडिंग एरिया में आपका फेवरेट इस गाड़ी का फीचर क्या रहेगा? फेवरेट तो मेरे को किचन लगता है, क्योंकि किचन में जैसे हम बैठे बैठे यहाँ पे हम ट्रैवल कर रहे हैं, फ्री है, तो बैठे बैठे तो मैंने जो काटना पीटना है वो काट लेते हैं, देन आई कैन अगेन गेट कुक। और कुकिंग में क्योंकि ट्रैवलिंग में सबसे बड़ा ये रहता है कि ये अरे अब तो खाना तो नहीं मिलेगा, ढाबे पे तो वही दाल रोटी मिलेगी, तेल वाली सब्जी मिलेगी, और ज़्यादातर जो इंडियन ढाबे हैं उसमें दो तरह की सब्जियां मिलती हैं, एक पनीर की सब्जी और दूसरा एक दाल मिल जाएगी, तो नोबडी वॉन्ट्स टू हैव दैट। तो इसमें आपके पास ये रहता है कि अगर आप अपने घर से सब्जी पसंद की ले के चल रहे हैं तो आप बनाते चलिए, बैठे बैठे काट लीजिए, बनाते चलिए, आप कौन सा तेल यूज़ कर रहे हैं ये आपको पता है। दूसरा है कि जो है बच्चे रहते हैं साथ में, बच्चों को तो 24 घंटे भूख लगती है, हर बार गाड़ी रोक के कुछ खिलाना पॉसिबल नहीं है, बार बार आप कहेंगे कि चिप्स खा लो, मैगी खा लो, ये भी पॉसिबल नहीं। तो इट्स सो ईजी कि आपने थोड़ा सा कुछ भी बना लिया और बच्चों ने भी खा लिया, हमने भी खा लिया। प्लस हमारे साथ ये दिक्कत है, हम हस्बैंड वाइफ दोनों डायबिटिक हैं, हमारे लिए जो है रोटी स्पेशल बनती है, तो हम अपना आटा कैरी करते हैं, हमने अपना अपने लिए दो रोटी सेक ली। तो ये सारी दिक्कतें जो आ रही थी, जो हमारे को लग रहा था हमारी लाइफ ही फिनिश हो जाएगी, वो सारी दिक्कतें ख़त्म हो गई मोटर होम्स की वजह से, कि हमने अब अपने पसंद का खाना खा सकते हैं विच इज़ डायबिटिक फूड, हम अपनी तरह का चाय पी सकते हैं, अपनी तरह का जो भी, और सबसे प्लस पॉइंट वही कि हमारे को टाइम शेड्यूल का कोई झमेला नहीं है। इवन एंड मोमेंट पे भी आपने कहीं निकलना हो अगर, तो यू जस्ट हैव टू पैक योर बैग, कीप इट इन योर होम ऑन व्हील्स और आप निकल सकते हैं। बिल्कुल। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज इन रिगार्ड्स विद द सर्विस, अभी तक आई थिंक आप डैड से ज्यादा कॉन्टेक्ट में रहे हैं, बट ओवरऑल हाउ वुड यू से कि जो सेल सर्विस है या जो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी है ऑफ द कैरवान्स एंड जो कम्युनिकेशन है उसको, मतलब आप कितना रेट करेंगे? आई थिंक आई शुड रेट इट 10 out of 10 अदर टाइम्स। कोविड के दौरान परेशानी हुई, क्योंकि एक तो संजय जी को कोविड हो गया था, दूसरा है कि कोविड में तो शायद मेरे ख्याल से वर्ल्ड का हर आदमी परेशान रहा, हर आदमी का कम्युनिकेशन ब्रेक हुआ और सामान अवेलेबिलिटी ख़त्म हो गई। अदरवाइज नॉर्मल टाइम्स में अगर काम देखा जाए मोटर होम्स का, तो देर इज़ नो प्रॉब्लम, क्योंकि नॉर्मल टाइम्स में थिंग्स आर अवेलेबल, पीपल आर अवेलेबल, एंड कम्युनिकेशन में तो कोई दिक्कत नहीं। आजकल व्हाट्सअप एंड फोन में एवरीथिंग इज अवेलेबल, व्हेन एवर यू कॉल हिम, व्हाट एवर यू वांट टू टेल हिम, व्हाट एवर यू वांट टू शेयर विद हिम, और यू वांट अ सर्टेन काइंड ऑफ सनमाइका और कर्टेन, एनीथिंग यू कैन ऑलवेज टेल हिम, ही इज ऑलवेज अवेलेबल। सो जो आपका कस्टमाइज पूरा विजन था, वर वी एबल टू ब्रिंग इट टू लाइफ, जो मतलब आपने प्लान किया था कैंपर? यस ऑफ कोर्स, ही टेक्स योर ओपिनियन फॉर इट, ही विल आस्क यू बिफोर डूइंग एनीथिंग, ही आस्क की मैम कैसा चाहिए, किस तरह का चाहिए, तो जैसा जैसे मैंने चाहा वैसा वैसा ही उन्होंने हमें बना के दिया। And even with mini colossal, जैसे अगर कोई breakdowns हुए after, because again we want people to know कि it's not just when we are creating a vehicle या जब after the vehicle बन जाने के बाद अगर आपको कोई दिक्कत रास्ते में आती है, या आपको कभी बाद में कोई रिपेयर वर्क या कुछ कराना होता है, या कुछ मॉडिफाई भी कराना होता है, हमने लास्ट टाइम भी मॉडिफाई कराया था, टॉयलेट सीट को डिफरेंटली बनवाया था, तो इमीडिएटली यू सेंड द व्हीकल और वो काम करके आपको भेज देते हैं, ही कीप्स अपडेटिंग यू आल्सो। सो वी होप कि आपका यूजर एक्सपीरियंस अच्छा रहा। एक्सट्रीमली सैटिस्फाइड विद हिज वर्क, दैट इज व्हाई आई वेंट फॉर द सेकंड व्हीकल रादर, कि उन्होंने सेल कराने में भी मदद की और सेकंड व्हीकल बनाने में भी मदद की, एंड जैसा चाहा वैसा बनाया। जो लोग चाहते हैं कि वो ऐसे कॉम्पैक्ट कन्वर्जन को ऑप्ट करें, उनको आप कुछ रेकमेंड करेंगे कि कोई चीज वो जरूर ले और कोई चीज वो एलिमिनेट कराए आपके अभी तक के एक्सपीरियंस से?
नहीं, पहले तो जो है अगर आप कोई भी गाड़ी बनाना चाह रहे हैं तो पहले तो आप डिस्कशन कर लें, क्योंकि जो है मोटर होम्स के जो ओनर हैं उनके पास काफ़ी एक्सपीरियंस है, उनसे आप डिस्कस कर लें कि आपकी नीड क्या है, आपके फैमिली मेंबर्स कितने हैं, आप कितने लोग ट्रैवल करेंगे, अकॉर्डिंगली वो एडवाइस दे देंगे कि आप कौन सा व्हीकल लीजिए। तो पहले अपने से पहले व्हीकल ना खरीद लें, उस व्हीकल को डिस्कशन के बाद ही खरीदें, जिससे कि उनको कन्वर्जन में भी इजी हो और आपकी नीड पूरी हो। पहले से कोई चीज़ कर लेने से जो है बाद में दिक्कतें आने लगती हैं, तो देर इज़ नथिंग लाइक डिस्कशन, डिस्कशन ऑलवेज हेल्प्स। एंड अकॉर्डिंग टू अगेन योर एक्सपीरियंस, जो फैमिली है जस्ट लाइक योर्स, इफ देयर इज अ फैमिली ऑफ फोर, तो उन्हें आप ये एसेट ज्यादा रेकमेंड करेंगे या मिनी कोलोसल जो आप पहले यूज कर चुके हैं? नहीं, मिनी कोलोसल, अगेन आई विल टेल यू, इफ यू आर लिविंग इन अ प्लेस वेयर देयर आर ब्रॉड रोड्स and you are going always on broad roads, then it bigger vehicle is fine. But if you think ki you are going to travel all over the country and there is nothing like broad roads everywhere, plus there are a lot of traffic jams, in those cases then jo hai bigger vehicle, if you are having a small family, bigger vehicle is not suitable for you. If you are having a large family, if you are touring, if you are making a commercial vehicle, if you are going to let it out, then a bigger vehicle is fine. Now moving to the overall experience of this camper itself, आपने बताया था when we were having a chat before this, you mentioned you went to the Naldi. So वहाँ के मतलब overall hilly area में और narrow roads में how was the drive quality of this vehicle? Drive quality के लिए mini vehicle is better in the hilly areas because the roads are narrow and then you are always scared if a big vehicle is there it might topple over, mm-hmm. then there are landslides and all. And some places में there are restrictions that they don't allow big vehicles. So a smaller vehicle is better to take and it's much safer and there is no such thing कि compact or less space. If you are into adventure तो वहाँ पे आप कैंप में टेंट ले जाते हैं, तो टेंट में आप क्या कर लेंगे, टेंट में आप 4-bedroom सेट बना लेंगे, ये क्या बना, वी कैरी अ टेंट, सो टेंट में तो लोग हसल करके ही रहते हैं, सो इट्स जस्ट लाइक दैट दैट यू वांट ऑल द फैसिलिटीज, ऑल द कन्वीनियंस, स्पेशली मी बीइंग अ वुमन, आई हैव टू डॉटर्स, आई ऑलवेज से फेस द इशू ऑफ टॉयलेट, एंड इवन इफ देर इज अ टॉयलेट दे आर सो डर्टी, सो वी फील वेरी ऑकवर्ड यूजिंग इट. This vehicle gives us the facility of having our own toilet. We can clean it, we can use it off whenever we want. So this big problem of toilet gets, because abroad you have washrooms everywhere, rest areas everywhere which are extremely clean. Whereas in India we find this problem, and if you are having any female members in the family then it's better to opt for a mini vehicle. So again, topple आपने word use किया, so we got a lot of questions asking about कि ये आपने एक बोलेरो की पिकअप पे बनवाया है, so आप हिली एरिया में गए, did you feel like this would topple or like no, anything? No, bolero is a strong vehicle, Mahindra's every vehicle is strong, so bolero में जो है ये सारी दिक्कतें नहीं आती, एक तो उसमें काफी powerful vehicle है, दूसरा जो body बनी भी है वो light है, लाइट वेट है, सो इसमें इतना ज़्यादा वजन नहीं डाल दिया गया है, कि फाइबर पे बनी हुई है तो वजन इतना नहीं है कि टॉपल ओवर हो या कोई गाड़ी खींच नहीं पा रही हो, तो ओनली द वेट ऑफ आवर वेट जो हम लोग चार लोग जाते हैं एंड सम थिंग्स जैट वी कैरी, उसके अलावा इतना ज़्यादा व्हीकल में वेट नहीं, इतना ज़्यादा लोड नहीं है. एंड डू दी एयर, जो हमने एयर बलून लगाए हैं राइड में, वो हेल्प करते हैं या राइड आपको अभी मतलब थोड़ा जर्की या बम्पी ऐसा राइड लगता है? नहीं, वेयर द रोड्स आर बैड वहाँ तो थोड़ा जर्क लगेगा ही लगेगा, वेयर द रोड्स आर फाइन वहाँ पे आपको एकदम कम्फर्टेबल लगता है. समटाइम्स वेन यू आर गोइंग टू अ नैरो लेन एंड द रोड हैज जस्ट बीन डग आउट बाय सम गवर्नमेंट वर्क और समथिंग, देन देयर यू हैव टू फेस द बम्प्स. Otherwise, if you are following the road, normal road, which is a pitched road, there are no jerks and bumps. मतलब राइड कंफर्टेबल है, इट्स नॉट लाइक आपको लग रहा हो कि कुछ हैवी हम पीछे कैरी कर रहे हैं. नहीं, ऐसा एकदम नहीं लगता है. We find that on the normal roads, the vehicle is perfectly moving. And otherwise, wherever there are ditches, तो वहाँ पे आप कुछ भी चला दीजिएगा, then you will be having issues. So again, आपने अभी बताया है, so she mentioned that they'll be traveling in the month of January? December, January. Okay. Christmas vacation, so we are planning to travel. So there'll be another round of interview, जो हम लेंगे, it can be on a Zoom call or something. Okay. आपका जो feedback हो,
एज टू, क्योंकि जो हिली एरिया है वहाँ का एक आइसोलेशन में जो एक्सपीरियंस होता है दैट इज वेरी डिफरेंट. तो अभी आपने बताया देयर इज नथिंग लाइक कैरिंग अ टेंट एंड अ फिशिंग रॉड एंड गोइंग टू अ हिली एरिया विद योर फैमिली एंड बीइंग एबल टू हैविंग द ब्लेसिंग टू स्टे विद योर फैमिली फॉर अ फ्यू डेज अलोन कीपिंग योर मोबाइल स्विच्ड ऑफ, नथिंग लाइक इट. एंड अगेन एक क्राउड से दूर जाके दिस इज वेरी मच रिक्वायर्ड, क्योंकि हम लोग दिन भर उस स्ट्रेस टेंशन तनाव में रहते हैं, बाहरी लोगों के साथ रहते हैं. कुछ दिन हर इंसान को ऑफ ले लेना चाहिए, अवे फ्रॉम द भीड़, अवे फ्रॉम ऑल द वर्क. उससे जो है आप रिलैक्स होके आते हैं, रिवाइव होके आते हैं, तो वो तो सबको करना चाहिए. पीस ऑफ माइंड इज वेरी. और फिर ये भी हमारे साथ दिक्कत नहीं है कि जल्दी जल्दी करो, प्लेन छूट जाएगी, ट्रेन छूट जाएगी, हमारा कुछ छूटता नहीं है. तो हमारे को कभी ये डर नहीं लग रहा था, अच्छा तो लेट हो गए, कोई बात नहीं बेटा, हमें ही तो जाना है, इसी गाड़ी से जाना है, किसी कहीं पर हमें डर नहीं रहता है कि हमारा कुछ छूटने वाला है. तो ये सारे झंझटों से अब हम परे हो गए. और आपकी तरफ से कोई भी फीडबैक आप ऐड अप करना चाहेंगे? फीडबैक यही ऐड अप करना चाहेंगे कि मोर एंड मोर पीपल शुड ऑप्ट फॉर दिस, क्योंकि बहुत से लोग अब जो ट्रैवल करना चाहते हैं एंड दे वांट टू मेक देयर एल्डर पीपल ट्रैवल, ग्रैंड पेरेंट गैन, उनको छोड़ के जाना होता है, क्योंकि जो है कोई लोग प्लेन से डरते हैं, बहुत से लोग ट्रेन से डरते हैं. तो इसमें जो है आजकल रोड्स भी बहुत अच्छी हो गई हैं, इसमें आप सबको लेके जा सकते हैं. यू कैन मेक योर ओन मील्स की दादाजी सिर्फ खिचड़ी खाते हैं तो उनके लिए आप खिचड़ी भी बना सकते हैं. इसमें आप कुछ भी कर सकते हैं, आपके पास कोई बाउंडेशन नहीं रह जाता है कि यू कैन फील लाइक होम इन दिस वेरी व्हीकल. आपने मेंशन किया था कि लाइक यू मेंशन ट्रैवलिंग विद एवरीवन हूएवर इट इज. ऑफ कोर्स आई मस्ट मेंशन द मोस्ट इंपोर्टेंट थिंग इज आई कैन कैरी माय पेट, सो दैट इज मोस्ट इंपोर्टेंट फॉर मी. लीविंग हिम बिहाइंड मींस हाफ ऑफ मी इज लेफ्ट बिहाइंड. सो व्हेन आई एम एबल टू कैरी माय पेट विद मी, क्योंकि डॉग फ्रेंडली होटल्स हमारे यहाँ नहीं है. सो ट्रैवलिंग भी करना चाहती हूँ, घूमना भी चाहती हूँ, मज़े भी लेना चाहती हूँ, लेकिन मैं पेट को भी साथ में लेके चलना चाहती हूँ. तो मेरे लिए तो ये व्हीकल बहुत इम्पॉर्टेंट है, और मेरे जैसे जो लोग हैं जो पेट को लेके चलना चाहते हैं उनके लिए भी ये व्हीकल इज़ द बेस्ट आंसर. सो इवन विद फोर पीपल एंड वन पेट, अ स्मॉल डॉग शाहे हम बोले, यू वर कम्फर्टेबल स्लीपिंग सीटिंग वाइज, ट्रैवलिंग वाइज सब चीज़ें? यस, बिकॉज़ माय डॉग स्लीप्स विद मी, सो रादर आई स्लीप विद हिम. सो मेरे लिए जो है उसका ट्रैवल करना जरूरी है, एंड रेस्ट ऑफ द टाइम ही सिट्स ऑन द विंडो एंड बार्क्स एट एवरी अदर डॉग्स. ओके, सो एनीथिंग दैट वी कैन डू टू इम्प्रूव? यू कैन गिव इट मच क्विकर टाइमिंग. ऑफ कोर्स दैट टाइमिंग, वी गॉट द व्हीकल लेट, बट ऑफ कोर्स कोविड वॉज द रीजन, बट बिसाइड्स दैट आई डोंट थिंक एनी अदर इश्यूज आर. एंड लाइक और कुछ भी आप कंसेप्ट के बारे में हमें बताना चाहें, आपका एक्सपीरियंस या ओवरऑल लाइक मिनी कोलोसल और दिस वन, कि हम इम्प्रूव करें आगे आने वाले जो कंसेप्ट है उसमें हमें कुछ इम्प्रूव करना चाहिए इस कंसेप्ट से रिलेटेड? इस कंसेप्ट में और जो लेटेस्ट मॉडल्स वगैरह आ रहे हैं, जैसे कि और भी गाड़ियाँ मैंने बोलेरो में बनाया, उस समय मेरे को इशूज़ो नहीं अवेलेबल हो पाया, तो इशूज़ो एक बेटर ऑप्शन है. तो कुछ लोग चाहें तो इशूज़ो पे बना सकते हैं, क्योंकि जब मैंने लेना शुरू किया था तब इशूज़ो मार्केट में नहीं था, तो इसलिए आई ऑप्टेड फॉर बोलेरो. सो और बेटर गाड़ियाँ हैं तो दैट कैन गिव यू बेटर, और भी कम्फर्ट दे सकती हैं. तो मे बी नेक्स्ट टाइम व्हेन आई थिंक अबाउट चेंजिंग द व्हीकल आई माइट गो फॉर इशूज़ो. सो यही है कि जैसे हर रोज़ मोबाइल चेंज होते हैं, वैसे गाड़ियों का भी मॉडल नेम चेंज होता है, उस तरह से कैरावान में भी और भी लेटेस्ट चीज़ें आती रहती हैं. तो देयर इज नथिंग लाइक चेंज, वी कैन ऑलवेज गो फॉर अ बेटर थिंग. And we are always there for the service. Yes. So we were lucky enough to meet Bishop John Augustine. He's the Bishop of Lucknow. You have used the camper van. August में व्हीकल आपके पास आया था, तो आपका एक्सपीरियंस अभी तक कैसा रहा है व्हीकल के साथ? My experience with this vehicle is very positive. It's very good. You know, as a bishop, I do a lot of traveling. I travel almost all over the country, especially in Uttar Pradesh. Having this vehicle, you do not need to have a timetable.
neither you need to have a permanent place where you could stay. I travel into the villages where there are no hotels, where there are nowhere to stay. So this becomes my home. We could stay here. We could even cook our own food. And the biggest thing is, while you're traveling in Uttar Pradesh, especially in Uttar Pradesh, or rather all over the country, we do not have the convenience centers like going to the washroom and all. So having this vehicle, you need not have to depend on the area where you have to stop the vehicle and use your to go to the washroom in the open field. So that is one of a very good idea. And now even the government of India is trying to come up with the very good roads, national highways, like expressways, which once which is there from Lucknow to Noida, that is a Taj Expressway, and then there is a another expressway from Agra to Noida. It's when you are traveling, you don't feel the timing. You could stop anywhere. You could relax. And suppose if you are traveling anywhere in the area where there is no, as I already said, we can spend overnight in the vehicle itself. And I have a lot of court cases. I travel all my, it's like my office. If you could say it's my office, I keep every my documents, my food, everything. So I have a very positive experience about this vehicle. Like when we are traveling on with the family, especially I have two daughters and my wife, and it becomes a big problem when you are traveling to stop the place where they could use the washrooms. And many places it is not available. And even if it is there, it's not clean enough to be used. So when you have a vehicle or a van like this, there is no problem. You can travel, you could do lots of purchasing, put everything here and bring. I remember on our last trip, we had gone to Noida, to our another home. And from there we went to Purja, we bought a lot of pottery things, we loaded them in this vehicle and brought them back. So it's a good thing, and I think every family should have a vehicle like this, so that, because now, earlier, if you go about 20 years back, the Indian people did not have the concept of going or having a tour or a holiday. Now the concept of holidays have come into existence in our societies. People go for holidays. And when you are going for a holiday, you need not have to have a booking everywhere where you are going. Like once we traveled from here to Rajasthan, we went to Jodhpur, Jaisalmer. On this vehicle, on the way we stopped overnight somewhere in a dhaba, and we connected our camp van in a electrical point, and we used our electricity, and we had our AC running. We cooked chicken and rice, and we ate. So it's a very good experience, and I promote this. And I think Mr. Saini has come up with this idea, keeping in mind of the Western world. Especially I had been to US, and I had always been traveling in this caravan, and I had this idea, but we never knew about it. But I think Mr. Saini is promoting this, and many more people will go for this type of van, and people will love to have the van, people will enjoy having it, family will enjoy, and they will have a very good experience. Thank you. One question I would like to touch is, you mentioned using the washroom. So earlier you owned a different vehicle which had a bigger washroom size. So in comparison to that, would you say, is it comfortable? This is what we found. This is
comfortable, even though the other one had a bigger washroom, but this is comfortable enough. Because the other vehicle, we had a problem, like we had to carry 2-3 drivers with us, and a lot of in a narrow roads it was not possible. We are living inside the city, so it was very difficult bringing the vehicle and taking out the vehicle. This is one of the reason why we went for a smaller vehicle. Even that one was also very good, but this we prefer because we just like even my one particular driver can take me to Prayagraj or Banaras. I keep traveling, so I prefer this, a smaller vehicle with the compact everything inside. You have everything what I had in the bigger vehicle, the same thing we have here, and it's easier to travel. It's easier to go into smaller areas and where the roads are narrow. So I prefer a smaller vehicle rather than having a bigger vehicle. In regards with the spacing, is it comfortable? Because switching from a bigger size vehicle to the smaller compact size vehicle, do you think it's a bit congested or do you think it's comfortable? It's comfortable. Space what we had in that vehicle is more or less same, except it has become little narrow. But at a time when we want to sit, we unfold the beds and we sit, and when we want to sleep, we make the bed. So it's more or less good, because we are going in a van, we are not traveling in a train or a big bus that we need all those. But it's a compact one is what we prefer. And like connecting the outsource supply to use the AC, is that an easy interface or is it very difficult? No, that's very easy. Having both is good. If it would have been only on a battery or on a rahini the vehicle, then staying overnight somewhere at some rest area. Now the concept of a rest area is also coming up. Like once you travel from here to Delhi, there are 3-4 rest areas. So it is easier to have a plug point where you can just plug in and you can have what you have at home. And Mrs. Augustine mentioned that you also travel to the Nolte. So during that time, traveling in this vehicle, did you feel like this vehicle might topple, or was the ride comfortable overall? No, it's overall what we found is comfortable. We had the other vehicle we were scared of going, like we went to Dhanolti in Uttarakhand. We were scared of when they were taking the vehicle up, such a big vehicle. Sometimes it started coming down. Then one of the driver has to jump and take a big boulder and put it and then again go up. So this vehicle is fine. The rest of the thing that driver can tell you, because even though I am a very good driver, but I have not done taken this vehicle. Okay. No worries. Thank you so much for your time and your feedback. Is there anything we can do to improve the concept and any feedback that you'd like to give us? I think what you need is to promote whatever means you could promote this concept. This concept is very good, but in most of the people I find, because I go around among the VIPs, big resorts, like just now I was sitting with the Home Secretary. They also, oh, why did you make this vehicle? Like the earlier one also we had said, hey, Bishop, why did you make this vehicle? You should have bought a Mercedes, should have bought an Audi with the same. See, the concept what they have is different. What we have is comfortability. Our looking at this vehicle is different, comfortable journey. It's not a very expensive vehicle. Not luxury, so but that comfort. You have to promote. You see, you can have a Rolls Royce, but you will not get that comfort in a Rolls Royce what you get in this vehicle. You can sleep, you can sit, you can talk, you can eat. So that Indian mentality has to be changed, and you should work on this to change the mindset of the people. Surely, we'll try our best. Thank you so much for your time once again. So now हमारे साथ है द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पर्सन फॉर दिस कैंपर वैन जो ड्राइव करते हैं व्हीकल को. विजय जी, आपका जो एक्सपीरियंस है गाड़ी को ड्राइव करने का वो कैसा रहा है? अच्छा रहा है.
इन कंपैरिजन टू जो पहले वाली गाड़ी थी, बड़ी गाड़ी पहले थी वाले वो, से भी अच्छा रहा। और अभी आप जैसे पहाड़ों पे होके आए तो वहाँ पे ड्राइव एक्सपीरियंस क्या था? हमारे पास काफी क्वेश्चंस आए कि आपने ये जो शेल क्रिएट किया है, चांसेस है कि गाड़ी जो है टॉपल कर जाएगी, मतलब गिरने के चांसेस है साइड में, तो ऐसा आपको कुछ लगा? ऐसा कुछ नहीं लगा। और जो इसमें एयर बलून्स है गाड़ी में, उसके बाद राइड में कुछ डिफरेंस आया है? जी, उससे जो है जंपिंग हमको जो है, जिसे जो कमानी के ऊपर लगती थी वो जंपिंग नहीं लगती है, जंप नहीं करती गाड़ी, स्मूथ है। और जो बाकी पुराने वाला जो कन्वर्जन था, पुरानी गाड़ी जो थी काफ़ी बड़ी गाड़ी थी, तो उसमें बेड वगैरह सब कुछ कन्वर्ट करने में टाइम लगता था, तो इसमें आपको वैसा कुछ फील होता है कि बहुत टाइम कंज्यूमिंग? नहीं नहीं, इसमें कुछ नहीं है, सब बहुत इजी है ये। और जैसे स्टेयरकेस वगैरह हो गया, छोटी छोटी चीज़ें जो है वो यूज़ करना इजी है, या आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा? नहीं नहीं, इजी है। थोड़े से लंबे आंसर दीजिए, मतलब बताइए, अपना एक्सपीरियंस बताइए कि एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है इसका, गाड़ी बहुत अच्छी है, स्मूथ है चलने में, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसमें हमको सिर्फ इतना अंतर है, वो उस गाड़ी को दो ड्राइवर हम चलते थे, तो इस पर हम सिंगल लेके कहीं भी जा सकते हैं, ऑन द सिटी के अंदर भी इसको लेके जा सकते हैं। वो व्हीकल गाड़ी सिटी के अंदर, शहर के अंदर चलाने में थोड़ा प्रॉब्लम आती थी, और इसमें ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं। और बाकी जैसे मतलब मेन जो हमारे पास क्वेश्चन आया है इस गाड़ी को लेके, वो है कि इसका जो वज़न है पीछे, क्या आपको ऐसा लगता है कि बहुत भारी वज़न आप पीछे लेके चल रहे हैं? नहीं, ऐसा कुछ नहीं मालूम देता है, गाड़ी स्मूथ है और चलने में भी स्मूथ है। वजन तो जब गाड़ी हमारी कुछ चलने में खिंचाव ले या दबे गाड़ी, तो हमको लगे कि वजन है, लेकिन ऐसा गाड़ी में कुछ नहीं है, गाड़ी स्मूथ चल रही है। और आपका कोई फीडबैक इस गाड़ी के लिए, मतलब आप कुछ हम इम्प्रूव कर सकते हो जो इस गाड़ी में? फीडबैक तो ऐसा कुछ नहीं है, अगर होगा तो जरूर बताएंगे, अगर ऐसा कुछ होगा तो जरूर बताएंगे। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। सो दैट इज ऑल फॉर दिस एपिसोड ऑफ द ऑनेस्ट रिव्यू। थैंक यू सो मच, इवन नॉट जस्ट द इंटरव्यू, इवन बिफोर दैट द चैट विद यू वाज वेरी हार्ट वार्मिंग, एंड अगेन नोइंग अबाउट यू कि आपको कुकिंग पसंद है, अबाउट योर एक्सपीरियंसेस, इट वाज वेरी डिलाइटफुल फॉर मी। सो दैट इज इट फॉर दिस एपिसोड ऑफ द ऑनेस्ट रिव्यू। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम, स्पेशली टेकिंग आउट टाइम फ्रॉम योर बिजी शेड्यूल। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग टू लखनऊ। आई होप यू हैड अ गुड टाइम एंड स्टे हियर। इंडीड। एंड नाउ आर यू रेडी फॉर द साइन ऑफ? सो मोटरहोम एडवेंचर्स साइनिंग ऑफ। थैंक यू। आपने द वे यू वर आंसरिंग, आई कुड टेल कि हाँ, आई मीन आई एम यूज्ड टू इट। यस इंडीड। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। आई होप यू हैव अ लवली टाइम इन लखनऊ। सो यू विल बी गोइंग बैक टुडे? हां जी, एक्चुअली वी हैव फर्दर शूट्स इन ओली एंड ऑल। ओली इज अनदर गुड प्लेस। हां हां, आप विजिट कर सकते हैं। अभी नहीं गए, जाएंगे। एक्चुअली 3 साल तो हमारे वेस्ट हो गए। 19 में लास्ट आई वेंट टू स्विट्जरलैंड एंड पेरिस, एंड देन दिसंबर में आई डिसाइडेड कि जो है इस बार नहीं जाते हैं। थैंक गॉड नहीं गए, कोविड नहीं हुआ, लेकिन पता नहीं क्यों मैंने कहा कि इस बार घर रहने का मन कर रहा है, कुछ दिन बाद चलेंगे, और फिर तब से बैठी हूँ। प्लेसेस अगर आपको चाहिए हो ना जाने की आइसोलेटेड, बिकॉज हम तो क्या करते हैं, 40 किलोमीटर इन दी जंगल जाके गाड़ी खड़ी कर देते हैं एंड बैठे रहते हैं वहाँ पे, पूरा अपना सेटअप है, खाना वाना जो है वो 2-3 दिन के लिए ले जाते हैं, फ्रिज है तो कुछ खराब नहीं होता। मोस्टली जाते हैं ठंडी जगहों पे। You send me on the WhatsApp what locations I can go, because I have a fishing rod and I would love to go some places where I can do some fishing. वो बच्चों को हर चीज दिखा देने। I used to have fishing ponds. पांच छह पॉन्ड्स थे बड़े बड़े, तो दे अब तो नहीं है, तब उस समय छोटे छोटे थे तो पकड़ा देती थी, जिंदा मछली पकड़ के ले जाते थे लोग बाबा बनाओ। सो ऑल दैट आई वॉन्ट देम टू सी एवरी थिंग। बींग डिप्ड इन नेचर इज what's peaceful, I think. The whole of my roof is all garden and garden.